जब भी आप बिजनेस शुरू करो ना, छोटे से शुरू कर लेना मेरे भाई। शुरू में हवाबाजी में कुछ नहीं रखा है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, बिजनेस शुरू करते हैं ना, तो पहले दिन ही इंटीरियर में सारा पैसा लगा देते हैं। 1 लाख मामा से ले लिया, 2 लाख फूफा जी से ले लिया, 4 लाख उससे ले लिया, 150 लोगों को इनॉग्रेशन पे बुलाना है, गैदरिंग करनी है। ये सब करने की जरूरत नहीं है। छोटा सा काम धंधा ओपन करो, ठीक है। जब आप छोटा से शुरू करोगे ना, तो आपका रिस्क बहुत कम हो जाता है। अगर आप बड़े से शुरू करोगे, रिस्क बहुत हाई रहेगा। पहली चीज तो ये। दूसरी चीज ये, जब भी शुरू करो ना, कभी भी पार्टनरशिप में मत शुरू करना। पार्टनरशिप में शुरू करोगे, डे 1 से क्लैशेस रहेंगे। अगर बिजनेस आगे बढ़ भी गया तो ये पार्ट मेरा है, ये मेरा है, आप उसमें फंस जाएंगे, बिजनेस को आगे नहीं ले जा पाएंगे। तो पार्टनरशिप कभी मत करो, छोटे से शुरू करो, खुद का काम करो।